राम राम साथियों, आप लोग देख सकते हैं कि ये ट्रैक्टर दलदल में फंस गया है। इसको निकालने के लिए 6 ट्रैक्टर आए हुए हैं। ड्राइवर बाल बाल बच गया, देख सकते हैं। दोबारा ड्राइवर बैठ रहा है। ये प्राइमरी स्कूल महुगर गांव का घटना है, आप लोग देख सकते हैं वीडियो में। और आप लोग को दिखा सकते हैं कि गांव के लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखिए इकट्ठा हो गए। सब अपना राय कुछ न कुछ तो बता ही रहे हैं कि ट्रैक्टर कैसे निकलेगा। उसमें सोनू शुक्ला देख सकते हैं, ये जो सफ़ेद कलर की टी शर्ट पहने हुए हैं वो भी वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। आप लोग को बगल में देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा रोड पे ही लोग खड़े हुए हैं। बगल में देख सकते हैं रजनीश शुक्ला अभी ट्रैक्टर का नज़ारा देखने आए हुए हैं। आप लोग को वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा शेयर करिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।